हमसे बदल गया वो निगाहें तो क्या हुआ। ये शेर जब सुनता हूँ तो मेहदी हसन की आवाज़ खुद ब खुद दिल में गूंज उठती है। वो आवाज़ जिसने मोहब्बत के हर रंग को अपने नगमों में ज़िदा कर दिया। एक ऐसी आवाज़ जिसमें दर्द भी था, सुकून भी, और एक अजीब सा वक़ार भी, जैसे किसी आशिक ने मोहब्बत के बाद सब्र को अपना ईमान बना लिया हो। मेहदी हसन सिर्फ गुलकार नहीं थे, वो जज्बात के मुसव्विर थे। उनकी आवाज़ में वो तासीर थी जो दिल के नहा खानों तक उतर जाती। जब वो गाते थे, जिंदा हैं कितने लोग मोहब्बत किए बगैर, तो लगता था जैसे वो खुद इश्क की राहों के मुसाफिर हों, जिन्होंने दुख भी झीला मगर शिकवा नहीं किया। उनका हर लफ्ज़, हर सर, हर तवक्कुफ एक कहानी कहता था। वो गज़ल को गाते नहीं थे, जी लेते थे। उनके गाए हुए अल्फाज गोया आंसू बनकर लहरों में बहते थे। मेहदी हसन ने मौसीकी को रूह की गहराइयों से महसूस किया। उन्होंने सिर्फ धुन नहीं सुनाई, बल्कि लफ्जों में एहसास का सांस भरा। यही वजह है कि उनके चाहने वाले कहते हैं, जब मेहदी हसन गाते हैं तो लफ्ज रोते नहीं, दुआ बन जाते हैं। उनकी आवाज में जो ठहराव था, वो एक आशिक के सब्र की अलामत था। सदमा ये झीलना है शिकायत किए बगैर। ये मिसरा गोया उनके फन की मुकम्मल तस्वीर पेश करता है। उन्होंने जिंदगी के दुखों को गीत बनाया, मगर कभी तलखी को गायकी पर हावी ना होने दिया। मेहदी हसन के बारे में यह भी कहा जाता है कि उनके गले में गम की गंगा बहती थी। उनकी गजलें सिर्फ सुनाई नहीं देती, दिल के अंदर उतर जाती हैं। चाहे वो रंजिश ही सही दिल ही दिखाने के लिए आ हो, या गलों में रंग भरे बादे नौ बहार चले, हर एक गीत में उनकी आवाज ने एक नई दुनिया बसा दी। ये कलाम भी अगर उनकी आवाज में होता तो यकीनन वो हर लफ्ज को एक नई जान दे देते। उसको तरस गई हैं ये बाहें तो क्या हुआ। जब मेहदी हसन ऐसा शेर गाते तो उनके गले की लर्जिश, उनकी सांस का उतार चढ़ाव सुनने वाले के दिल को चीर देता। उनके गाए हुए अशार में कभी शिकायत नहीं, सिर्फ एहसास की गहराई होती है। वो हमें ये सिखा गए कि मोहब्बत कभी खत्म नहीं होती, सिर्फ सूरत बदल लेती है। और आखिर में उनकी गायकी की सबसे बड़ी खूबी यही थी, वो गम को भी खूबसूरती से पेश करते थे। मोहब्बत, फिराक, जुदाई, सब कुछ उनकी आवाज में मौसीकी बन जाता था। मेहदी हसन वो गुलकार थे जिन्होंने लफ्जों को जिंदगी दी, और आज भी उनकी आवाज में वही जादू कायम है। उनके बाद भी कोई आया, मगर वो ठहराव, वो वकार, वो एहसास शायद फिर कभी ना आ सके।